क्या ठंड में बिना वजह छींकें आती रहती हैं? नाक में जलन, पानी गिरना और सिर भारी लगता है तो यह सोंठ शहद का घरेलू उपाय तुरंत राहत देता है। चम्मच सोंठ पाउडर लें। इसमें 1 चम्मच शुद्ध शहद मिलाएं। सुबह खाली पेट धीरे धीरे चाटें। सोंठ ठंड से जमी कफ को सुखाती है। शहद नाक की सूजन शांत करता है। छींक, नाक बहना और भारीपन कम होता है। दिन में 1 बार। ठंडी चीजों से परहेज रखें।